यार मेरी बहन की आज शादी है, मुझे जल्दी ये डीजे बारात में लेकर पहुंचना है। अरे अरे नहीं अरे भैयारी, मेरी बाइक नीचे गिर गई और मेरे भी खून निकल रहे हैं। यार इस खतरनाक जंगल में मेरी मदद करने के लिए कोई भी नहीं आएगा और उधर मेरी बहन की भी शादी पूरी हो जाएगी। अरे ओ भाई, जोर जोर से गला क्यों फल रहा था और ये डीजे कहाँ ले जा रहा है? भैया मैं आपके पैर पड़ता हूँ, प्लीज मेरी इस बाइक को जल्दी से उठवा दो, मुझे शादी में पहुँचना है। ठीक है, मैं तुझ गरीब की मदद कर देता हूँ, जोर लगा के हैया। लेकिन भैया आपकी इस हेल्प के लिए इन लोगों ने अभी भी एक भी लाइक और चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया। इट्स ओके, अब तू बाइक को ले जा। शुक्रिया भैया, मैं शादी में आपके नाम से 150 रुपए चढ़ाऊंगा। यार बेचारे इस गरीब की बहन की आज शादी है, बट किसी ने भी बधाई नहीं दिया कमेंट में।